Hello kids, welcome back. I am Vandana and we are learning computer of class 6 and this is by Brain Root series and the name of your book is children Cyber Creators. Today we are going to start chapter number 2 and the name is Mail Merge in MS Word 2021. So yes, we are going to learn about what is Mail Merge. In this chapter, we will learn what is the mail merge, creating a mail document, creating a list of recipients means data source, inserting merge fields, viewing the merged data and printing the letters. So these all topics we are going to cover in this chapter. Let's start with the activity that is given here. How many tabs are there in MS Word 2021? So children, do you know that how many tabs are there in MS Word 2021? Write them in the space given below. So here there is a space provided. You have to write down them here. Now the first topic that we are going to learn here is what is the mail merge. Mail merge kya hota hai? So children, the mail merge feature of Word is used to create personalized letters for bulk mailing. Personalized letter banana bahut sare logo ko ek saath mail karne ke liye. In a short period of time is mail merge. Ise mail merge kaha jata hai. It combines a data source which has all the addresses. Ye kya karta hai? Data source ko combine karta hai jisme sare addresses hote hain with the main document. Ye in sab ko main document ke saath combine karta hai. Following are the three main components of mail merge. To mail merge ke teen main components kya hain, that we are going to learn here. Pehla hai data source, second hai main document and third is merge fields. Let's start with the data source. So data source consists of a mailing list. ये जो data source है इसमें mailing list आती है. For example, name आता है, address आता है, city, pin code, telephone number, etc. तो ये सारी चीज़ें कहाँ से आती हैं? Data source से आती हैं. In it, the data is organized in tabular form. इसमें जो data है वो table के form में आपको show होगा, जैसे आपको यहाँ show हो रहा है. Along with the field name ke saath. A record is a row in a data sheet. Record kya hai? Ye ek row hai data sheet mein. The number of fields make one record. Jitne bhi fields hai, wo milke ek record banate hain. The data source is associated with the main document. Ye jo data source hai, ye main document se juda hua hai. So that its field name can be used in the main document. Taki iska jo field name hai, use main document mein dala ja sake. And it becomes easy to merge addresses with the main document. Aur jiski wajah se kya hota hai, main document mein addresses ko merge karna aasan ho jata hai. Yahan pe ek example diya gaya hai mail merge ka, jahan pe first name, then last name, address, city and pin code is given off some people. Next comes main document. It contains the text that you wish to send to all the recipient. Jitne bhi log hain, unhe jo bhi content text bhejna hai, wo is main document mein aata hai. Uske baad aata hai merge fields. A merge field is a data item. Ye ek data item hai, such as name, address, city, pin, etc. which instructs Word about where to insert the data source information. ये बताता है कि कहाँ पे data source information को insert करना है. In the main document, mail merge involves three basic steps. Mail merge में तीन basic steps को follow करना है. पहला है create करना है एक नया main document. फिर क्या करना है, specify करना है data source को कि क्या data source है. And then हमें मर्ज करना है डेटा सोर्स को मेन डॉक्यूमेंट के साथ. नाउ लेट्स लर्न हाउ कैन वी क्रिएट अ मेन डॉक्यूमेंट.
तो चलिए सीखते हैं कैसे हम मेन डॉक्यूमेंट बनाएंगे. सो टू क्रिएट द मेन डॉक्यूमेंट चिल्ड्रन, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू फॉलो द गिवन स्टेप्स. ओपन द न्यू डॉक्यूमेंट एंड टाइप अ लेटर. तो न्यू डॉक्यूमेंट टाइप करना है हम अपने एमएस वर्ड में, और वहाँ पे लेटर को टाइप करना है, और ओपन एन एग्जिस्टिंग लेटर या फिर कोई पहले से बना हुआ लेटर है उसे आप ओपन कर लीजिए. इन एमएस वर्ड दैट यू वांट टू सेंड टू डिफरेंट पीपल एट देयर एड्रेसेस. ओके, अब क्या करना है, क्लिक ऑन द मेलिंग टैब. अब हमें मेलिंग टैब पे जाना है, ये है हमारा मेलिंग टैब. इन द स्टार्ट मेल मर्ज ग्रुप, अब मेलिंग टैब्स में स्टार्ट मेल मर्ज ग्रुप आएगा. ड्रॉप डाउन एरो एंड सेलेक्ट द स्टेप बाय स्टेप मेल मर्ज विजार्ड, और इसमें से हमें स्टेप बाय स्टेप मेल मर्ज विजार्ड को क्लिक करना है. द मेल मर्ज टास्क पेन अपीयर्स ऑन द राइट, और राइट साइड में मेल मर्ज का जो टास्क पेन है वो आ जाएगा. नाउ सेलेक्ट द लेटर रेडियो बटन, अब हमें उसमें से लेटर्स जो कि एक रेडियो बटन है उसे क्लिक करना है, और ये कहाँ मिलेगा आपको, सेलेक्ट डॉक्यूमेंट टाइप सेक्शन में. अब हमें क्लिक करना है नेक्स्ट स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट पे अंडर स्टेप 1 to 6. वन बाय वन स्टेप्स को फॉलो करते जाना है. एट द बॉटम ऑफ द टास्क पेन ये यू कैन सी लेटर्स में गए, एंड देन यूज द करेंट डॉक्यूमेंट पे गए हम. नाउ टाइप द सेट यू वांट, नाउ चूज द टाइप ऑफ सेट. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज चिल्ड्रेन दैट यू हैव टू चूज द टाइप ऑफ सेटअप यू वांट फॉर योर लेटर. लेटर के लिए जिस तरीके का सेटअप चाहिए वो हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया. तो हमने क्या किया, हमने क्लिक किया है यूज द करेंट डॉक्यूमेंट, एंड इट इज अंडर द सेलेक्ट स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट सेक्शन. अब हमें नेक्स्ट सेलेक्ट रिसिपिएंट पे, नेक्स्ट सेलेक्ट रिसिपिएंट है यहाँ पे, उस पर क्लिक करना है. तो ये स्टेप वन है, फिर आपका आता है स्टेप टू, अब इस पर क्लिक करना है. एंड लाइक दिस वी हैव टू फॉलो स्टेप थ्री. अब इसमें क्या है, वी आर क्रिएटिंग अ लिस्ट ऑफ रिसिपिएंट डेटा. हम क्या करें, रिसिपिएंट डेटा का लिस्ट बना रहे हैं, किसे किसे हमें वो मेल भेजनी है. सो टू क्रिएट अ न्यू डेटा सोर्स और एड्रेस लिस्ट फॉलो दी स्टेप्स. पहले क्या करना है, टाइप अ नेम लिस्ट, टाइप अ न्यू लिस्ट कॉलम में जाएंगे. ये रहा हमारा टाइप अ न्यू लिस्ट, ये आपको मिलेगा सेलेक्ट रिसिपिएंट कॉलम के अंदर मेल मर्ज में. एंड यहाँ पे जाके हमें क्रिएट पे क्लिक करना है. अब क्रिएट पे क्लिक करने के बाद ये न्यू एड्रेस लिस्ट आपके सामने आ जाएगा. इसमें हमें कस्टमाइज कॉलम बटन पे क्लिक करना है, ऐड करना है या रिमूव करना है फील्ड्स को. तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे ड्रॉप डाउन बॉक्सेस आपको दिख रहे हैं, इसमें से आप जो है नेम, एड्रेस और जो बाकी डिटेल्स है उसे सेलेक्ट कर सकते हो. यहाँ पे आप न्यू एंट्री भी कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं एंट्री, और कस्टमाइज कॉलम्स भी कर सकते हैं. तो यहाँ से हम कस्टमाइज कॉलम्स में गए एंड ओके क्लिक कर दिया. नाउ एंटर द डेटा इन द रिस्पेक्टिव फील्ड्स, जो भी फील्ड्स है उसमें हमने डेटा फिल कर दिया. जैसे मिस मोना ठाकुर 10 सेक्टर 4 चंडीगढ़, सिमिलरली मिस अनिका मल्होत्रा 12 ब्लॉक सी मुंबई, मिस्टर मानस चौधरी फेज 2 ए न्यू दिल्ली. सो ये सारी जो डिटेल्स है हमें न्यू एंट्री में जाके ये सारी डिटेल्स जो है फिल करनी है एंड ओके पे क्लिक करना है. अब हमें क्या करना है, एंटर रिकॉर्ड ऑफ योर फ्रेंड एंड रिलेटिव, क्लिक ऑन ओके. जो भी रिकॉर्ड है आपके फ्रेंड्स या फिर रिलेटिव का उसे एंटर करना है और ओके पे क्लिक करना है. यू विल गेट द सेव्ड एड्रेस लिस्ट डायलॉग बॉक्स, सेव एड्रेस लिस्ट डायलॉग बॉक्स मिलेगा, उसमें आप आराम से एड्रेस को सेव कर सकते हैं. स्पेसिफाई अ नेम इन द फाइल नेम टेक्स्ट, फाइल नेम टेक्स्ट में हमें क्या करना है, नाम को स्पेसिफाई करना है एंड क्लिक ऑन द सेव बटन, और सेव बटन पे क्लिक कर देना है. द मेल मर्ज रेसिपिएंट डायलॉग बॉक्स विल अपीयर, अब आपके सामने मेल मर्ज रेसिपिएंट डायलॉग बॉक्स आ जाएगा. दिस डायलॉग बॉक्स डिस्प्लेज द डिटेल ऑफ ऑल द रिकॉर्ड्स एडेड बाय यू, जो भी रिकॉर्ड्स आपने अभी तक बनाए वो सारे यहाँ पे आपको शो होंगे. टू चेंज एनी डिटेल,
किसी भी तरीके की कोई भी डिटेल अगर आपको इसमें से चेंज करनी है, यू कैन सेलेक्ट द डेटा सोर्स इन द डेटा सोर्स बॉक्स। तो आपको ये चेंज कहाँ से करनी है, डेटा सोर्स बॉक्स में जाके चेंज करनी है एंड क्लिक ऑन द एडिट बटन, और एडिट बटन पे जाके आप इसे क्लिक कर चेंज कर सकते हो। व्हेन यू आर थ्रू थॉरो क्लिक ऑन ओके, जब आपको लगता है कि सब कुछ जो है ठीक है, मीन्स कोई कमी नहीं है, सब कुछ परफेक्ट है एकदम, तो आपको क्या करना है, ओके बटन पे क्लिक करना है। बाय डिफॉल्ट टिक मार्क्स आर प्लेस ऑन द चेक बॉक्सेस, चेक बॉक्सेस पे आपको टिक मार्क दिखाई देंगे नेक्स्ट टू द डेटा सोर्स फील्ड, डेटा सोर्स फील्ड के साइड में। इट गिव्स एन इंडिकेशन दैट द रिकॉर्ड्स आर सिलेक्टेड, ये बताता है कि जो रिकॉर्ड है वो सिलेक्ट कर लिया गया है। इफ यू डू नॉट वॉन्ट टू सेंड द लेटर टू द पर्टिकुलर एड्रेस, अगर मान लो आपको वो लेटर एक पर्टिकुलर एड्रेस पे नहीं भेजना, क्लिक ऑन दैट स्पेसिफिक चेक बॉक्स टू डी सेलेक्टेड, उस चेक बॉक्स पे क्लिक करें और उसे डी सेलेक्ट कर दें और फिर ओके कर दें। नाउ क्लिक ऑन द नेक्स्ट राइट योर लेटर, अब हमें नेक्स्ट राइट योर लेटर पे क्लिक करना है। कहाँ पे ये है, स्टेप 3 of 6 में, तो क्विक राइट योर लेटर इस पे क्लिक करना है। इन द मेल मर्ज टास्क पेन एंड टाइप द लेटर इन द मेन डॉक्यूमेंट, और लेटर को हमें टाइप करना है मेन डॉक्यूमेंट में। नाउ चिल्ड्रन लेट्स लर्न हाउ कैन वी इंसर्ट मर्ज फील्ड्स, मर्ज फील्ड्स कैसे इंसर्ट करना है। टू मर्ज एन एड्रेस ब्लॉक इन ए डॉक्यूमेंट, अगर आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी तरीके का एड्रेस ब्लॉक मर्ज करना चाहते हैं, फॉलो द गिवन स्टेप्स, ये जो स्टेप्स दिए गए इन्हें फॉलो करना है। पहला क्या है, प्लेस द कर्सर एट द पोजिशन वेयर यू वॉन्ट टू इंसर्ट द एड्रेस ब्लॉक, तो आपको कर्सर को उस पोजिशन पे लगाना है जहाँ पे आप इंसर्ट करना चाहते हैं एड्रेस ब्लॉक। नाउ क्लिक ऑन द एड्रेस ब्लॉक ऑप्शन इन द राइट योर लेटर सेक्शन, तो आपको क्या करना है, एड्रेस ब्लॉक पे क्लिक करना है, कहाँ पे, राइट योर लेटर सेक्शन में जाके। द इंसर्ट एड्रेस ब्लॉक डायलॉग बॉक्स विल अपीयर, अब आपके सामने इंसर्ट डायलॉग बॉक्स जो है, इंसर्ट एड्रेस ब्लॉक डायलॉग बॉक्स जो है आपके सामने आ जाएगा। सेलेक्ट एनी डिजायर्ड फॉर्मेट, जो भी फॉर्मेट है उसमें से जो भी फॉर्मेट आपको चाहिए वो उसे सेलेक्ट कर लीजिए, अब उसमें एड्रेस इंसर्ट करना है। यू कैन प्रीव्यू द फॉर्मेट इन द प्रीव्यू सेक्शन, और आप फॉर्मेट को प्रीव्यू सेक्शन में देख सकते हैं। नाउ क्लिक ऑन ओके, अब ओके पे क्लिक करना है। यू कैन ऑब्जर्व दैट एड्रेस ब्लॉक इज डिस्प्लेड इन योर डॉक्यूमेंट, आप देख सकते हैं कि जो एड्रेस ब्लॉक है वो आपके डॉक्यूमेंट में आ चुका है। नाउ टू इंसर्ट द सैल्यूटेशन इन योर डॉक्यूमेंट यू कैन क्लिक ऑन द ग्रीटिंग्स लाइन, अब आपको सैल्यूटेशन इंसर्ट करना है, हेलो हाय कुछ भी इंसर्ट करना है, डियर इंसर्ट करना है, कुछ भी इंसर्ट करना है, तो आपको ग्रीटिंग लाइन ऑप्शन पे क्लिक करना है एड्रेस ब्लॉक में एंड राइट योर लेटर्स ऑप्शन इन द राइट योर लेटर सेक्शन में। द इंसर्ट ग्रीटिंग लाइन डायलॉग बॉक्स विल अपीयर, नाउ सेलेक्ट एनी डिजायर्ड फॉर्मेट एंड क्लिक ऑन ओके, जो भी फॉर्मेट चाहिए उस पर आप क्लिक करिए और ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए ये है हमारा लेटर जिसमें लिखा हुआ है, पहले एड्रेस ब्लॉक है, फिर ग्रीटिंग्स ब्लॉक है या ग्रीटिंग्स लाइन है, आप ग्रीट कर सकते हो। सो आपने लिखा है इन कोलैबोरेशन विद द NEP द ABC स्कूल हैज इनवाइटेड स्कूल्स अक्रॉस द कंट्री टू सेलिब्रेट इट्स 50th एनुअल स्पोर्ट्स मीट ऑन नवंबर 14। वी इनवाइट यू टू अटेंड द फंक्शन एंड एनकरेज योर चिल्ड्रन। सो दिस वॉज अ लेटर जो आप सेंड कर रहे हैं, तो आपने इस तरीके से लेटर को सेंड किया। नेक्स्ट है व्यूइंग द मर्ज डेटा, जो आपने डेटा आपने बनाया है उसको कैसे देख सकते हैं कि क्या डेटा है, तो यू कैन क्लिक वेदर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हैज पिक्ड अप द डेटा सोर्स अकॉर्डिंग टू द मर्ज फील्ड और नॉट बाय प्रीव्यूइंग योर लेटर। तो अब आपका जो लेटर है उसे आप प्रीव्यू कर सकते हो, और प्रीव्यू करने के लिए आप मींस प्रीव्यू का मतलब है कि आप देख सकते हो कि वो लेटर जो है कैसे लिखा हुआ है, क्या फॉर्मेट है, वो सही है या फिर नहीं है, तो ये सारी चीज़ें आप प्रीव्यू कर सकते हैं। अब इसके लिए क्या करना होगा, आपको ये जो स्टेप्स दिए गए हैं इन्हें फॉलो करना है। तो सबसे पहले हमें क्लिक करना है नेक्स्ट प्रीव्यू योर लेटर बटन पे,
तो हमने नेक्स्ट प्रीव्यू ईयर लेटर बटन पे क्लिक किया. दिस इज नेक्स्ट प्रीव्यू ईयर लेटर बटन एंड ये है आपके स्टेप नंबर 4-2 ऑफ 6 सेक्शन में. अब जो फर्स्ट रिकॉर्ड है वो डिस्प्ले हो जाएगा आपके सामने. नाउ क्लिक ऑन द नेक्स्ट रिकॉर्ड. अब नेक्स्ट रिकॉर्ड पे क्लिक करिए. दिस बटन विल कम इन फ्रंट ऑफ यू. प्रीव्यू रिजल्ट पे क्लिक करना है इन द ग्रुप टू व्यू द नेक्स्ट रिकॉर्ड ऑफ द डेटा सोर्स. तो नेक्स्ट रिकॉर्ड भी ऐसे आपको दिखाई देगा. जितने भी रिकॉर्ड्स आपने बनाए हैं वो आपको ऐसे ही दिखाई देंगे. एंड हियर यू कैन सी देयर इज अ सैंपल. नाउ प्रिंटिंग द लेटर. अब लेटर को कैसे प्रिंट करना है. यू कैन टेक द प्रिंट आउट ऑफ योर लेटर विद द मर्ज डेटा ऑफ योर डेटा सोर्स. तो हम क्या कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकाल सकते हैं अपने लेटर का अपने मर्ज डेटा के अकॉर्डिंग, डेटा सोर्स के अकॉर्डिंग. इन ऑर्डर टू प्रिंट द लेटर्स फॉलो द गिवन स्टेप्स. लेटर्स को प्रिंट करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स दिए गए, उन्हें फॉलो करना है. पहला है क्लिक ऑन द नेक्स्ट, कंप्लीट द मर्ज अंडर द स्टेप 5 of 6. हमें क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है. कंप्लीट द मर्ज पे जाके जो 5 और 6 पार्ट है, 5th पार्ट है. नाउ एंड क्लिक ऑन द प्रिंट ऑप्शन और वहां जाके हमें प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करना है इन द मर्ज सेक्शन. टू मर्ज द मर्ज टू प्रिंटर डायलॉग बॉक्स विल अपीयर. मर्ज टू प्रिंटर डायलॉग बॉक्स जो है आपके सामने आ जाएगा. यहाँ जाके यू हैव टू डिफाइन द डिजायर्ड प्रिंट सेटिंग्स एंड क्लिक ऑन ओके. हमें यहाँ पे जाके प्रिंट सेटिंग में जाके ओके पे क्लिक करना है. द सेलेक्टेड रिकॉर्ड विल बी प्रिंटेड सेपरेटली अलॉन्ग विद द लेटर. तो वो जो भी सेलेक्टेड रिकॉर्ड है उसे प्रिंट किया जाएगा लेटर के साथ. एंड हियर यू कैन सी दिस आइकन विल कम इन फ्रंट ऑफ यू. सो दिस वॉज अ चैप्टर चिल्ड्रन. आई होप इट्स क्लियर टू यू. नाउ लेट्स मूव ऑन टू लेट्स रिवाइंड. Mail merge is used to send letters with similar information to a number of people at different addresses. Mail merge combines a data source with a main document. The main document contains the text that you want to wish to send to all the recipients. A merge field is a data item which instructs Word about where to insert the data source information in the main document. Data source consists of mailing list. ये जो data source है इसमें mailing list होती है. For example, name, address, city, pin, telephone number, etc. To perform mail merge, click on the start mail merge. Mail merge को perform करने के लिए हमें click करना है start mail merge पे. Step by step mail merge wizard पे and it is under the mailings tab. Now children, let's move on to check yourself which is your book exercise. And here comes your A exercise, which is tick the correct option. Now children, let's move on to fill in the blanks. Here the first question is, the main document contains the text that you send to all the recipients. And the second one is, you can find the start mail merge option in the mailings tab. Now children, the third, fourth and fifth question are your homework. Do it yourself. Now let's move on to write true or false. Here the first question is, the main document consists of the mailing tab, mailing list. This is false. Field is a column in the data source that contains one type of information. Yes, this is true. So like this children, you have to complete the rest of the questions that are given here. Now children, let's move on to answer in one word. First one is, where do you organize data in tabular form along with the field name? So it is data source. Now second one, which tab do you select to execute the mail merge option? So we use mailings tab. Like this, do the rest two questions yourself. Now let's move on to E part. What you have to do, dear children, you have to write down the steps of creating a main document. Main document ko kaise create karna hai? So you have to write down the steps here. So do it yourself. Now let's move on to answer the following questions. So here the first question is, what is the mail merge? So mail merge is the way in which we can send information to a large number of people at a time. Now children, let's move on to the second question. Distinguish between the data source and the main document.
So children, data source contains the mailing list, which includes the address, name, city, PIN code of a particular person, whereas main document contains the test that is to be sent to all the recipients at different addresses. So this is the difference between the two. Now question number 3, what is the use of merge field? How will you create a recipient list in the main document and how can you print merge letters? So these 3 questions, children, you have to do yourself. It's your homework. And with this, we have completed the chapter. I hope it's clear to you. I'll be meeting you soon with a new video. Till then, stay tuned and thanks for watching.